ये कोई इस मछली की जीभ नहीं बल्कि एक जीता जागता पैरासाइट है जो इस मछली के मुंह में मजे ले रहा है। इस खतरनाक मेहमान का नाम है साइमोथोआ एक्जिगुआ, जो मछली के मरने का इंतजार नहीं करता बल्कि उसके जिंदा शरीर पर ही कब्जा कर लेता है। ये पैरासाइट चुपके से मछली के गलफड़ों से होकर उसके मुंह में घुस जाता है, जहाँ पहुँचते ही ये सबसे पहले मछली की जीभ को टारगेट करता है, जिससे सारा खून चूस कर उसको मछली से अलग करवा देता है। जीभ के अलग होते ही ये पैरासाइट खुद को मछली के मुंह के निचले हिस्से से जोड़ लेता है और उस मछली की नई जीती जागती जीभ बन जाता है। इसके बाद वो मछली जब भी खाना खाती है तो उसका एक बड़ा हिस्सा ये खुद छीन लेता है और साथ ही मछली के खून पर पलता रहता है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस बात का मछली को बिल्कुल पता नहीं चलता है और वो मासूम मछली इसको अपने मुंह में लेकर सारी जिंदगी बिता देती है।